इस वीडियो में आप देखोगे ग्राइंडर के अलग अलग ब्लेड किस काम आते हैं। ये ब्लेड मेटल काटने के काम आता है। इससे सबसे ज्यादा लोहा और स्टील काटा जाता है। ये ब्लेड लोहे व अन्य धातु से बनी चीजों की रगड़ाई के काम आता है। यह ब्लेड लोहे व स्टील को पॉलिश करता है जिससे वेल्डिंग के निशान नहीं दिखते। इस ब्लेड का इस्तेमाल लोहे से जंग उतारने के लिए किया जाता है। इस टिक्की को ग्राइंडर के साथ जोड़कर अलग अलग तरह के रेकमार के फते लगाए जाते हैं जिससे लोहे की सतह को ज्यादा प्लेन बनाया जा सके। इसका उपयोग लकड़ी व प्लास्टिक से बनी चीजों को काटने के लिए किया जाता है। ये सीमेंट व ईंटों से बनी चीजों को काटने के काम आता है। इस ब्लेड का काम भी पत्थर काटने का है। इस ब्लेड का यूज टाइल काटने के लिए किया जाता है। वह काम सफाई से होता है। इसके बाद एक्स्ट्रा डायमंड वाला ब्लेड आता है जिसका यूज हार्ड पत्थर को काटने के लिए किया जाता है। इस ब्लेड का यूज पत्थर को घिसाने के लिए किया जाता है। इस तरह के ब्लेडों का यूज पत्थर की पॉलिश व शाइनिंग के लिए किया जाता है। इसमें 0 से 6 नंबर तक के ब्लेड आते हैं जिससे पत्थर चमकदार बनता है। इस तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।